अगर तुम भी मेरी तरह घंटों वेस्ट कर देते हो साउंड इफेक्ट ढूंढने के लिए तो ये वीडियो तुम्हारे लिए है, क्योंकि इस एआई टूल के हेल्प से तुम लिटरली किसी भी तरह का साउंड इफेक्ट बना सकते हो। बस एक प्रॉम्प्ट लिखो, साउंड इफेक्ट तैयार। जैसे कि मैं टाइप कर रहा हूँ कैमरा फ्लैश होने का साउंड इफेक्ट, और अब मुझे चाहिए रेनिंग का साउंड इफेक्ट। अब मैं लिख रहा हूं टाइपिंग का साउंड इफेक्ट। और ऐसे ही तुम बहुत सारे साउंड इफेक्ट क्रिएट कर सकते हो इस टूल के हेल्प से। और अब इस वीडियो को शेयर करो अपने फ्रेंड के साथ और मुझे फॉलो करो डेली टिप्स के लिए।